Assalamualaikum. Today I'm here at Drill your skills and today your host is behind the camera. and I am the editor of this channel and today we'll be doing unboxing of these ring lights which we bought yesterday. Okay, तो पहले अब हम ये रिंग लाइट ओपन करेंगे जो कि हमने कल खरीदी है चिल्ड्रन पार्क के सामने। कहाँ से था मैं? हाईटेक शॉप का नाम है। तो उधर से हमने एक खरीदी है। 14 इंचेस रिंग लाइट है ये। 36 सेंटीमीटर और ये बॉक्स और ये इसका इंटीरियर है इंटीरियर डिजाइनिंग। इसके साथ ये अडाप्टर है और ये मोबाइल होल्डर और साथ इसकी वायर है रिंग लाइट की। और अब हम रिंग लाइट निकालेंगे आराम से भाई, तोड़ना ना। और ये है रिंग लाइट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये गले में दिया डाल लो मैं टिकटॉक कर रही हूँ। छोटा सा मोबाइल होल्डर के लिए स्टैंड ये आप देख भी सकते जरा ऐसे करके। तुम्हारी शर्ट भी ब्लैक है। ये जी। और अब इसको भी हम साइड हाँ जी, तो ये दूसरी खुल रही है। ओके सो अभी दोनों रिंग लाइट मैंने बॉक्स से निकाल ली हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं एक ये है और एक ये है और ये बाकी चीज़ें भी ब्लैक हैं और हमारा बैकग्राउंड भी ब्लैक है So ignore। आपको नज़र तो नहीं आ रही लेकिन इसके साथ भी ये मोबाइल होल्डर अडाप्टर और ये उसका रिमोट कंट्रोल वटेवर। दिखाओ जरा नज़दीक से। जी ये इसमें 3 बटन हैं ब्राइटनेस के लिए और ये राइट 3 किस्म की लाइट है इसमें, ये रोटेट करने के लिए और ये ऑन ऑफ स्विच जी। और ये रिंग लाइट हमने विद स्टैंड खरीदी है, मतलब इनके साथ अपना इनका ट्राइपॉड स्टैंड है जो कि 7 फुट है हाइट में और ये काफ़ी ऊंचा है, मतलब 7 फुट कह लेंगे, मेरे से बहुत ऊंचा है। और ये आपको स्टैंड के बगैर भी है रिंग लाइट मिल जाती है लेकिन हमें स्टैंड के साथ चाहिए थी क्योंकि अक्सर आपको ज़रूरत पड़ेगी स्टैंड की, तो बेहतर है कि आप स्टैंड के साथ भी खरीद लें। और ये स्टैंड है और इसके साथ ये 3 स्क्रूज हैं और एक ये भी है, तो ये आप फुल एक्सटेंड करके 7 फीट तक लंबा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने अनबॉक्स कर ली हैं, अब आपको चला के और इनके ऊपर सेट करके दिखाएंगे और उसके लिए मुझे एक्सटेंशन चाहिए तो अभी हम वो लेके आएंगे। एक्सटेंशन आ चुकी है जो मैंने हाथ में पकड़ी हुई है और मिस्टर एएच ने ये पीछे से स्विच ऑन किया हुआ है। एक्सक्यूज मी मिस्टर एएच। तो ये मैं फड़क भी सकता हूँ इसकी वजह से, तो इसको हम साइड पे रख देते हैं, वैसे ही चला के दिखा देते हैं। ये अडाप्टर है इसको हम खोलेंगे, इसकी वायर है, सब कुछ ही ब्लैक है। और ये वायर और ये जो रिंग लाइट की वायर है, अब इसके अंदर आप अडाप्टर की वायर को अटैच कर दें इस तरह से और अब ये अडाप्टर जाएगा एक्सटेंशन में। किस चीज़ की जल्दी है बस। जैसा कि आप देख रहे हैं अब इसकी लाइट ऑन हो चुकी है, मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी के साथ अटैच है और अब मैं इसे ऑन करूँगा और फ्लैश बंद कर लें। चलो ये इसकी फुल ब्राइटनेस है और आप इस तरह से इन बटनों से चेंज भी कर सकते हैं। ये भी मैं ब्राइटनेस लो कर रहा हूँ और ये डिमेस्ट है और अभी मैं फुल कर रहा हूँ, ये 100% है। पर अब इसमें 3 किस्म की वेरिएशन है, एक ये वाइट है, एक ये फुल वार्म लाइट
और ये सॉफ्ट, 3 किस्म के कलर्स हैं इसमें। और बस अब इसको हम ट्राईपॉड पे सेट करके आपको दिखाएंगे। और इसके ऊपर ये छोटी सी एक स्क्रू कैप भी लगी हुई है, इसको आप पहले उतार लें। और उसके बाद ये जो रिंग लाइट है, इसके नीचे ये स्क्रू के लिए लगा हुआ है होल है, वो आपने इसके ऊपर अटैच करना है। और अब इसके साथ ये जो मोबाइल होल्डर है ये अटैच करना है पहले। और होल्डर के पीछे से ये उतार लिया मैंने। अब ये जो स्टैंड है इसका छोटा सा, इसके अंदर इस तरह फिट हो जाएगा। तो फिर ये कैब ऊपर दोबारा। अब रिंग लाइट के ऊपर इसको आपने लगा देना। इस जगह पे एक होल है, वहाँ पे ये स्क्रू ऐसे आप लगा दें। और इसके ऊपर आप अपना मोबाइल अटैच कर सकते हैं। ये इस तरह से मोबाइल आप अटैच कर सकते हैं ऐसे। और आप इससे जो मर्जी करें, टिकटॉक बनाएं, सेल्फियाँ लें या जो मर्जी करें। और ये भी हर तरफ रोटेट हो जाता है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। वाइड में अगर आपको चाहिए तो वैसे भी आप कर सकते हैं। और मैंने ये दोनों सेटअप कर लिए हैं, दोनों के साथ मोबाइल होल्डर भी है। एक में ये मोबाइल लगा हुआ है, मुझे नहीं चाहिए तो मैं उतार दूँगा। और अब ये दोनों ऑन है। अब हम आपको ये चला कर दिखाएंगे और मेरा चेहरा रोशन हो जाएगा। मेरे चेहरे पे नूर ही नूर आ जाएगा। जी जी चले चलाएं। ओहो इतना नूर के बर्दाश्त नहीं हुआ। में है नहीं। और अब ये फुल ब्राइटनेस है, दोनों की फुल है। और ये कम भी करके आपको दिखाई देता कि आप इतना नूर आप में ना आए, आप कम भी कर सकते हैं। तो भी फुल करके ये इसके 2 डिफरेंट कलर। और सूरज मेरी आंखों में रोशन हो चुका है। ठीक है ठीक है। और ये सॉफ्ट और ये फुल लाइट। और ये आपको एक रिंग लाइट 14 इंच की 36 सेंटीमीटर और विद स्टैंड आपको ये 4000 रुपीज़ की मिलेगी। हाईटेक मोबाइल शॉप है, इधर गुजरात से हमने लिए क्योंकि हम गुजरात में ही रहते हैं, तो गुजरात से नहीं। तो ये शॉप है, जिनको नहीं पता जो लेना चाहते हैं, ये चिल्ड्रन पार्क जिन्होंने देखा हुआ है हमारे ब्लॉग में, वो जो रिसेंट ब्लॉग था, आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी आप जरूर देखें। तो उस पार्क के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे ये शॉप है, वहाँ से आपको ये रिंग लाइट और मोबाइल कवर, मोबाइल की बहुत तरह की चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और बस यही था आज का हमारा अनबॉक्सिंग और रिव्यू ब्लॉग। और अगर आपको ये पसंद आया है तो लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।